छोटे से गांव में एक बकरी और एक कबूतर अच्छे दोस्त थे। बकरी रोज खेत में घास खाती और कबूतर उसके कंधे पर बैठकर गीत गाता। एक दिन गांव में आग लग गई, सब लोग भागने लगे। बकरी जल्दी भाग नहीं पा रही थी। तब कबूतर ने अपने पंख से उड़कर पानी के कुएं का रास्ता दिखाया। बकरी ने जोर लगाकर कुएं से पानी खींचकर आग बुझाई। गांव बच गया और सबने उन दोनों की दोस्ती को सलाम किया। इस कहानी का सबक है, सच्चा दोस्त मुश्किल वक्त में काम आता है।